चिंटू ये मुझे दे। अंकल उस खिलौने को उठा के दो ना। चल भिखारी कहेगा तू मुझसे हुक्म करेगा, ये ले अब जाके लेके आ। हमारे खिलौने। अरे बच्चों तुम लोग रो मत, रुक जाओ मैं भी कुछ करता हूँ। आज उस बदमाश आदमी ने हमारे बच्चों का खिलौना को फेंक दिया है। मुझे आने से पहले ही वो यहाँ से भाग चुका था, नहीं तो आज उसे पकड़कर मैं बहुत ज्यादा मारता। छोटे बच्चों को खिलौना कोई फेंकता है क्या? अगर वो खिलौना को उठा के नहीं दे सकता तो फिर कह सकता था कि मैं नहीं उठा सकता हूँ, लेकिन उसको फेंकने का क्या जरूरत था? दुनिया में ऐसे ऐसे भी लोग रहते हैं जो कि छोटे बच्चों का भी खुशी नहीं बर्दाश्त कर सकते हैं, लेकिन खैर क्या ही कर सकते हूँ, एक बढ़िया सा खिलौना बना के देता हूँ। दोस्तों अब भी अगर छोटे बच्चों से प्यार करते हो तो फिर वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नहीं तो मैं समझ जाऊंगा कि आप एक पत्थर दिल इंसान हो। अरे वाह दोस्तों, घोड़ा तो बन चुका है, कैसा लग रहा है कमेंट करके बताओ।